बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बजरी का बड़ा पियर 350 से 400 के दरमियान में लिया जाएगा। बजरी का छोटा पियर 250 से 300 के दरमियान में लिया जाएगा। फिशर का बड़ा पियर 1700-1800 में लिया जाएगा। फिशर का छोटा पियर 1400-1500 में लिया जाएगा। कोमल लोटिनो बड़ा पियर 3500 में लिया जाएगा। कोमल लोटिनो छोटा पियर 2200-2300 में लिया जाएगा। लोटिनो पर्सनाटा रेड आइज बड़ा पियर 7500 में लिया जाएगा। लोटिनो पर्सनाटा रेड आइज छोटा पियर 5500 से 6000 के दरमियान में लिया जाएगा। लोटिनो पर्सनाटा ब्लैक आइज बड़ा पियर 3500 में लिया जाएगा। लोटिनो पर्सनाटा ब्लैक आइज छोटा पियर 2200-2300 में लिया जाएगा। कलर लवबर्ड बड़ा पियर 3500 में लिया जाएगा। कलर लवबर्ड छोटा पियर 2250 में लिया जाएगा। बिलू बड़ा पियर 3000 में लिया जाएगा। बिलू पर्सनाटा का छोटा पियर 2000 में लिया जाएगा। ग्रीन कलर लवबर्ड बड़ा पियर 2200 में लिया जाएगा। ग्रीन कलर लवबर्ड छोटा पियर 1300 में लिया जाएगा। अल्बाइनो ब्लैक आइज बड़ा पियर 7500 में लिया जाएगा। अल्बाइनो ब्लैक आइज छोटा पियर 6000 में लिया जाएगा। अल्बाइनो रेड आइज बड़ा पियर 17-18 में लिया जाएगा। अल्बाइनो रेड आइज छोटा पियर 10,000 में लिया जाएगा। दोस्तों, ये थे लवबर्ड के रेट। अब आते हैं कॉकटेल की तरफ। कॉकटेल में क्रीम कॉकटेल बड़ा पियर 4000 में लिया जाएगा। क्रीम कॉकटेल छोटा पियर 3200 से 3500 के दरमियान में लिया जाएगा। ग्रे कॉकटेल बड़ा पियर 2500 में लिया जाएगा। ग्रे कॉकटेल छोटा पियर 1800 में लिया जाएगा। पल कॉकटेल बड़ा पियर 3000 में लिया जाएगा। पल कॉकटेल छोटा पियर 2600 में लिया जाएगा। इनो कॉकटेल बड़ा पियर 8000 में लिया जाएगा। इनो कॉकटेल छोटा पियर 7000 में लिया जाएगा। क्रीम कॉकटेल वीपाइड बड़ा पियर 7000 में लिया जाएगा। क्रीम वीपाइड छोटा पियर 5000 में लिया जाएगा। इनो वीपाइड बड़ा पियर 8500 में लिया जाएगा। इनो वीपाइड छोटा पियर 7000 में लिया जाएगा। डायमंड डव बड़ा पियर 800 से 900 के दरमियान में लिया जाएगा। डायमंड डव का छोटा पियर 600 रुपये में लिया जाएगा। जावा वाइट जावा बड़ा पियर 4000 में लिया जाएगा। वाइट जावा छोटा पियर 2700 में लिया जाएगा। ग्रे जावा बड़ा पियर 3200 में लिया जाएगा। ग्रे जावा छोटा पियर 2000 में लिया जाएगा। सिल्वर जावा बड़ा पियर 5000 में लिया जाएगा। सिल्वर जावा छोटा पियर 3200 में लिया जाएगा। फोन जावा बड़ा पियर 10,000 से 12,000 के दरमियान में लिया जाएगा। फोन जावा छोटा पियर 8,000 में लिया जाएगा। फिंच 500 से 550 के दरमियान में ली जाएगी।